रास्ता ढूक बुली बेच रहा है। ओ भाई साहब भाई खुद भी क्या व्यू आ रहा है भाई, दिल खुश हो गया। ओ भाई साहब डोंट भाई डोंट, इसके आगे कुछ बोलने का नहीं भाई, नहीं तो हे गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो इसके जेसन वाइकर। तो भाई देख सकते हो फिर से अपने रानी के साथ राइड पे आ चुके हैं, साथ में मेरा न्यू कैमरा भी है। तो साथ में आया अमीनुर, तो जा रहा है उसके भाई के पास कुछ सामान देने। तो अभी चलते उधर उलूबेड़िया। तो सोचा भाई वीडियो बना लेते हैं, नया नया कैमरा लिया है, नॉइस टेस्ट भी कर लेंगे, कितना नॉइज़ आ रहा है कितना साउंड क्लियर आ रहा है देख लेंगे। अभी जो रिकॉर्ड हो रहा है भाई अल्ट्रा वाइड पे, चल। ओ भाई साहब तो भाई देख रहे हो बाइक का प्रॉब्लम अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। तो थोड़ा भाई गाड़ी को भगा के भी देखेंगे, थोड़ा सोलो जाके भी देखेंगे जो होए तो नॉइज़ कितना क्लियर हो रहा है। तो पहले धीरे चलते हैं। तो अभी जो रिकॉर्ड हो रहा है भाई अल्ट्रा वाइड पे, तो मैंने कैमरा में अभी कोई गिलास नहीं लगाया भाई। मुझे बोला था जो कैमरा में गिलास लगा लेना, क्योंकि भाई धूल मिट्टी जो है ना भाई कैमरा में गिर रहा है। अगर हम गलती से उसको मोचेंगे ना तो रिएक्शन देखो भाई कैसे देख रहे हैं भाई लोग। तो भाई कैमरा खरीदने का यही एक बड़ा रीज़न है भाई, जो रिएक्शन जो है ना भाई कैप्चर कर लेगा। मेरा मोबाइल में इतना दिन भाई रिएक्शन कैप्चर नहीं कर पाया। तो भाई आज क्या भाई हर तरफ भाई मामू घूम रहा है भाई, हर तरफ। सामने भाई गाड़ी पकड़ रहा था, हमारा आज का ढूक बुली बेच रहा है। ओ भाई साहब भाई खुद भी मारेगा दूसरे को मारेगा, ऐसा गाड़ी चला रहा है ना भाई। तो इसी चक्कर में मम्मी मुझे गाड़ी नहीं छोड़ता भाई, चला खुद मारेगा दूसरे को मारेगा। ऐसे राइड नहीं करना चाहिए भाई। मैं भाई हर टाइम एक हाथ छोड़ता हूँ ना, इसीलिए मेरा मम्मी गुस्सा हो जाता है। ओ भाई ऐसे क्या है बोले भाई, ऐसे गाड़ी मत चलाओ भाई, सेफली गाड़ी चलाओ। क्या व्यू आ रहा है भाई, दिल खुश हो गया। ओने खावा चलते हम, ओने खावा चलते हैं। तो भाई मुझे बहुत बंदा पूछते हैं भाई जो गाड़ी का माइलेज कितना देता है। तो हमने भाई सोचा भाई एक वीडियो माइलेज के ऊपर भी बनाएंगे, ठीक है ना। तो इसके बाद देखते भाई अगर माइलेज के ऊपर वीडियो बना पाए तो बनाएंगे, नहीं तो भाई कुछ और बनाएंगे, लेकिन माइलेज में एक वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो भाई अभी रिएक्शन का मजा लो। तो भाई मुझे लगता है अब रोड थोड़ा सा खाली मिलेगा, हिल जाते हैं भाई, जो होगा दिखा जाएगा। देखो भाई बच्चा कैसे देख रहा है, देखो दिखा रहा है भाई, कैसे दिखा रहा था देखा। भाई अमीनुर बोल रहा है अभी तो थोड़ा सा है भाई आ ही चुके हैं। तो देखते भाई कितना दूर है। क्या भाई एक बात पे मेरा विश्वास नहीं है भाई, वो भाई पूरा क्या बोले नहीं बताएंगे भाई। दोस्त से इधर ना हाथ जी का पीछे से गाड़ी आ रहा है, क्या गाड़ी आ रहा है। हाँ अंकल ने सोच लिया भाई साइड नहीं देंगे, क्या ही बोले अंकल को। কাটতে জ্বালাবো এখন কেন? तो भाई रास्ता का हालात देखो भाई, मैं हर रास्ता का हालत ऐसा हो गया क्योंकि भाई पाइपलाइन घुस रहा है ना।
पानी के लिए, इसलिए। अरे आंटी जी साइड पे दे दो। अरे भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ। भाई इतना सा रास्ता में ऑटो टोटो घुसा के बेचते हैं, क्या है बोले बंदे को। तो भाई आ चुके हैं अभी, देख सकते हो भाई इधर सब चला चल रहा है भाई। तो कितना सारा गाड़ी आया देखो। तो हम भी साइड पे लगाते हैं गाड़ी को अपने। तो भाई ये बोल रहा है अभी गाड़ी लेके घुसने के लिए अंदर। तो नाइस, मतलब वैसे लोग आते थे। काम नहीं रे भाई। ना ना हिट में देखिए। तो भाई यहाँ पे अनिल भाई का काम मिट गया। तो भाई क्या है बोले, अंदर ऐसा सीन हो गया था भाई, मैंने कैमरा बंद कर दिया। इतना बच्चा था ना, सब आके भाई कैमरा पकड़ रहा था, इसलिए बंद कर दिया। चलो भाई तो गाड़ी को घुमाते हैं। भाई रास्ता देख के ना घुमक गया है। ओ भाई अमीनुर गाड़ी क्यों नहीं चलाएगा? अमीनुर गाड़ी नहीं चलाएगा? इतना सारी कब से हो गए थे? छपड़ी भाई, छपड़ी स्टार्ट हो गया। देखो सब उसको देख रहा है भाई, क्यों पता है? वो छपड़ी बाइक है, इसका टैग ही छपड़ी है, ठीक है ना। और भाई हम गलत बोल दिया भाई, वो बाइक छपड़ी नहीं है। इसमें जो लड़का बैठा था ना वो छपड़ी था भाई। बाइक भाई बहुत ऊंची ब्रांड का है भाई, KTM है भाई, बहुत ऊंची का ब्रांड है। लेकिन भाई इसको चलाने वाला छपड़ी है भाई, ठीक है ना। इसको जो चलाते हैं ना वो छपड़ी होता है भाई, बाइक का भी छपड़ी नहीं होता भाई। हमारा भाई KTM वाले को बदनाम करके रखा है भाई, KTM छपड़ी, KTM छपड़ी। भाई KTM छपड़ी नहीं है, KTM चलाने वाले छपड़ी है भाई। हाँ वही तो बात भाई, वो छपड़ी करता है, वो भी छपड़ी है साला, वो भी छपड़ी की तरह करता है। हाँ भाई जिसके पास KTM रहता है ना भाई, सच में उसको क्या फील मिलता है नहीं पता भाई, छपड़ीगिरी करना स्टार्ट कर देता है। अभी भाई एक डेमो दिखा। तो भाई ये भी देख लेंगे नाइट क्वालिटी कैसा आ रहा है। अभी भाई तो ठीक ही आ रहा है, तो देखते। ओ भाई साहब डोन भाई डोन, इसके आगे कुछ बोलने का नहीं भाई, नहीं तो पीट देगा, इसलिए हम चुप करके थे। अरे उसका आगे कुछ बोले ना भाई, वो ऐसा खड़ा था अभी मार देगा भाई। भाई बंदा भी होता है ना ऐसा, क्या है बोले। तो अभी यहाँ पे रुक के भाई कुछ ठंडा वंडा पीते, उसके बाद भाई जो होगा दिखा जाएगा। यहाँ पे रुक के सुना दे। तो भाई आज के लिए बस इतना ही था। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करो। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करो। तो तब तक के लिए